हेलो फ्रेंड, ये देख रहे हैं सनसुई की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। ये हमारा डोर स्विच है। इसके कारण हमारा E2 इधर आ रहा था, तो हमने प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया है दिखाते हैं आपको। हमने डोर स्विच करने के बाद हमने चेक किया तो डोर स्विच खराब था। देखिए पानी ले रहा है सही से, अभी इधर नहीं आ रहा है। इधर आएगा, स्पिन मोड पे आएगा। चले ले। अभी देखिए स्पिन में चला के दिखाते हैं। देखिए स्पिन चल रहा है एकदम फर्स्ट क्लास। देखिए डायरेक्ट कर दिया था मैंने डोर स्विच को, या देखिए चल रहा है। लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। टाटा बाय बाय।